क्या कहेगा? वाह। कभी मिलने भी अगर आएगा वो, अब वफादारी की कस्में तो नहीं खाएगा वो। क्या कहे? हम समझते थे कि हम उसको भुला सकते हैं, आहा। और वो समझता था हमें भूल नहीं पाएगा वो। वाह। कितना सोचा था, पर इतना तो नहीं सोचा था याद बन जाएगा वो।